तुम दोस्तों सब भाई कैसे हो? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? मैं आप सब भाइयों का दोस्त मोहम्मद शान अली बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। और ये भाई आए हैं सियालकोट से मेरे पास। इन्होंने बकरे लिए हैं 6। ये निशान लगे हुए हैं सारे। ये भाई हैं, आए पूछते हैं कहाँ से आए भाई? सियालकोट से। आपका नाम क्या है भाई? मेरा नाम मलिक फरमान है। मलिक फरमान। और आप भाई? सईद अहमद। ये आए हैं सियालकोट से भाई। जल माशाल्लाह इन्होंने 6 बकरे लिए हैं। 7 डालने हैं। 6 है। 6 बकरे इन्होंने लिए हैं माशाल्लाह। इनसे बात हुई थी कॉल पे, नेट पे इन्होंने देखे थे। यहाँ आके उन्होंने कंफर्म किए हैं बकरे के वही हैं कि और हैं, तो वही बकरे थे इंशाल्लाह। वही चीज़ें ही ली है उन्होंने। वही चीज़ें मिली हैं कि और? उनको बता दें चीज़ें मिली हैं कि जी, ये शान अली भाई ने हमारे साथ बहुत अच्छा तावन किया है। आप भी आए और इनसे बकरे लें। ये बहुत प्यार वाले बंदे हैं। माशाल्लाह बकरे बहुत सारे अच्छे बकरे लिए हैं हमने। अच्छे बकरे हैं सारे के सारे। इनमें से एक निकाल के ये वाला निकाल के ये बकरे अच्छे हैं और बंदे कैसे हैं? बंदे तो मैंने पहले कहा बहुत अच्छे हैं। बकरे